बाथ एंड बॉम्ब। बाथ बॉम्ब पिछली बार कितना सुंदर खाया था। सबको गिफ्ट बांट रहा है मुफ्त में। 3 गिफ्ट कोई भी अपनी मर्जी से ले सकती है। लड़ाई ना हो गई। पोलो की जैकेट है, जीन्स खोलो की है। साइलेंट देख क्या कर रही है? हेलो फ्रेंड्स। तो गाइस अब बारी आ चुकी है शनाया की। तो शनाया की अनबॉक्सिंग कर रहे हैं हम लोग। शनाया के बर्थडे गाइस हमने इतना चेक किया कि अनबॉक्सिंग कर रहे हैं और इसको अनबॉक्स करें। गाइस हमने इतना चेक किया था पर हमें तो एक गिफ्ट और मिल गया। पहले मिल गया। अब पहले हमारा खोल लेंगे। बट वैसे एक बात सुनो, शनाया की बर्थडे पहले तो शनाया की अनबॉक्सिंग पहले होनी चाहिए थी, बट श्याम की पहले अनबॉक्सिंग हो गई। गुड क्वेश्चन। एक्चुअली पता क्या हुआ था, सारे हमारे घर गिफ्ट्स रूम में थे। पापा रूम में लेटे हुए थे। पापा ने कहा अब मैं नहीं उठ रहा, पहले रूम वाली बना लो। कोई प्रॉब्लम नहीं है। बोले तू पहले अपनी कंप्लीट कर ले भाई, तू अपनी कंप्लीट कर ले पहले। सांप सीढ़ी है, दिख गया मुझे, काम आएगा। सांप सीढ़ी भी चाहिए होती है भाई साहब। जब फैमिली आती है तो सांप सीढ़ी जरूरी है। स्नेक्स एंड लैडर्स मुझे क्या पता वहाँ पे है। समझ जाओ भाई, भावनाओं को समझो। तो अब ये इसी से शुरू करते हैं। नहीं यहाँ से गाइस हमारा आज गोर था। मैं वाणी का गिफ्ट नहीं गाइस, वो बोलती है मेरा गिफ्ट तुम्हें सबसे पहले अनबॉक्स कर। ओके वाणी, दिस इज फॉर यू। आपको गिफ्ट सबसे पहले खुल रहा है। ठीक है। ओह माय गॉड। खुशी लगवा दो। दिखा दे क्या है गिफ्ट है। बाथ बॉम्ब मेकिंग सेट। बाथ एंड बॉम्ब। बाथ बॉम्ब तो मतलब पापा लगवा क्या दो। बात है। इसको टब में डालो और उसको पानी के अंदर डाल दो और ये फॉर्म बन जाएगी और बहुत मजा आएगा। इसको हम पूल में डाल देंगे। मगर क्यों? चैलेंज कर लेंगे, मजा पूल आएगा। में से जल्दी में डाल देना ना। जकूज़ी में डाल देंगे, वहाँ पर फ्रॉथ होगी। चलो नेक्स्ट ट्रिप रेडी रखो। नेक्स्ट दिस इज फ्रॉम मिशिका। ओके She is also my भाई friend. थोड़े सारे इसकी ये तो बहुत देर लग जाएगी। I see. London. हैमस्टर So लंदन। pretty. यस very थैंक pretty. यू है थैंक ना? यू। चलो ये भी ऐसा ये कौन सा कलर है जो इस बैग में तेरे पास नहीं है? ये नहीं था। वही तो इतने सारे इसके पास हैमस्टर लंदन के बैग हैं। वो शनाया This is from Shanaya गोयल। देखो सुंदर कार्ड है आपका, वेरी गुड। शनाया इसके गोयल फ्रेंड थैंक यू। तो का है, ये सबसे पहले तो मेरा खोलेगी, तभी इससे पहले उसका खोला। ये गोयल आ गई। अब चालीस दिस सो प्रीटी। पिक्शनरी। और ये क्या है? व्हाट इज दिस? बुक स्टैंड। देखो यहाँ से अंदर से फाइल है। फाइल कवर होगा ये कुछ। बुक बुक स्टैंड। स्टैंड है। पता नहीं बुक स्टैंड प्लस बट ये बहुत स्टैंड क्लास। कोई इंग्लिश आइटम लग रही है इसकी, आराम से हम आप क्रोनोलॉजी समझ लीजिए। ये वाला जो है ये गिफ्ट हमने गलती से सियान में खोल दिया है, इसलिए अब आप देख लो इसको। तो हरप्रीत ये हरप्रीत जी ने दिया है। यस, दिस इज अ वेरी प्रीटी टी-शर्ट एंड अ वेरी प्रीटी बैग। गुड वाइब। दिखा दे। कलर वाइज। गुड वाइब। कलर वाइज क्या है? कलर वाइब। यार ये चलता है बड़ा बहुत पे। भाई ये ना मुझे उसको डिसाइड कर लेना उसके ऊपर। This is from cute sister. क्यूट सिस्टर। ओह हाँ जी, ये एक-एक मैं सारे खोलती हूँ, तुम्हें खोल। एक सारे लड़ाई ना हो गई। ओके Oh, Shanaya. Oh, wow. This is वो लहंगा है। So pretty. नाइस। So pretty. पिछली बार कितना सुंदर खाया था। वाह चुन्नी मेरी रंग दे ललारिया। And this candle making कैंडल मेकिंग कलर वो सेम कंपनी का है, वानियर्स का कलर मतलब सॉरी ये कैंडल बैग है। ये बुकला गई, इतने गिफ्ट्स आ गए कि समझ में नहीं आ रहा क्या बोलूं मैं। थैंक्स क्यूट सिस्टर। मेरा भी है ना। दिस इज फ्रॉम पावनी क्या है? डॉक्टर जी। यस, दिस इज अगेन अच्छा ये तो वही वॉच होगी ना। Yes, थैंक यू। मैं तू खोल, मैं ही खोल रहा हूं वॉच। नेक्स्ट इज फ्रॉम अमीर मम्मा। They are very nice. Thank you. दिस इज फ्रॉम अमीर मम्मा एंड दिस इज अ वेरी प्रीटी नाइट सूट है ना। देखो नाइट सूट एंड दिस इज अ लेदर पैंट्स। अब मैं खोल के दिखाऊंगी। नहीं, कोई बात नहीं, इसको देख लेना, लेदर पैंट्स है कार्गो वाली। थैंक यू डॉक्टर साहब, हमने आपको मिस किया। डॉक्टर संजीव थैंक यू। नेक्स्ट इज दिस
This is from Daksh Gupta and Ruchi Gupta. दक्ष गुप्ता मेरा फ्रेंड देख रही है। तेरा friend. भाई साहब इसके फ्रेंड ने इसको भी गिफ्ट दिया है। भाई बड़ा तगड़ा फ्रेंड है यार तेरा। मेरे भी नहीं मांगा था। भाई सबको गिफ्ट बांटता है मुफ्त में। जब इसका लेना देना क्या है जब इसका बर्थडे का है? Birthday तो मेरा है. ओह बर्थडे दोनों का था। This is a Spellex. Spellex. स्पेलेक्स। दोनों को स्पेलिंग दे दी। ये क्या है? ये स्पेलेक्स है। ये तो कोई लग रहा है ये दिमाग वाला गेम है। वो तो मैं खेल लूंगी. इनके काम का नहीं है। ये हम आगे किसी को गिफ्ट में दे देंगे। तो रहने दो फिर। दिमाग वाला गिफ्ट देने क्या करना है? This is from who? रश्मिपाल। ओह रशपाल, ये हमारे नेबर हैं। थैंक यू सो मच। श्याम को फुटबॉल दिया था। Lovely. लॉल शोल्डर एंड बैक। Color your own bag. That's so nice. दैट्स नाइस। अरे दिखाने तो दे भाई, उनको भी तो दिखाने दे। थैंक यू सो मच रशपाल जी। अब ये ये आप कलर कर सकते हो ना अपने हिसाब से। मैं करूंगी. बनाने भी करेंगी नान्या वाला नान्या को दे देंगे। क्यों? एक तो क्यों नहीं दोगे मेरा आप? फेवरेट है वो. नहीं. अच्छा अनान्या को भी गिफ्ट मिलेंगे। भूखड़ हो जाते हैं। अनान्या तू कोई भी तीन गिफ्ट। एक सेकंड, एक अनाउंसमेंट है। अनान्या तू कोई भी 3 गिफ्ट चूज कर सकती है इनमें से। ये नहीं हो पाएंगी, ये अलाउड नहीं होंगे। नहीं होता है ऐसे. दोनों खोल लो देखते हैं किसका कौन सा है। पापा ऐसे नहीं होता है. वो उसको चूज Gift करेंगे। के लिए नहीं ऐसे हो ही नहीं सकता. अच्छा भाई ये हो गया। इसके मैं करना नहीं दूंगी. भाई इसके ना मेरा भी है, इसके ना मेरा भी है। अपने रूल बना रहे हैं. अरे खाने पीने तो पिकनिक भेज दे। तुम ये बैग पकड़ो, खाने पीने का सामान है इसके अंदर और पिकनिक में निकल जाओ। कौन है ये? किसने गिफ्ट दिया है? ये आना. कौन तैयारी? पढ़े लिखे गिफ्ट क्यों आ रहे हैं ये? अच्छा नहीं, ये भी कुछ पढ़ाई वाला है। Some genius. These are number game. सम जीनियस। अगेन ये दिमाग वाली गेम है। सॉरी गाइस। Guys, this is a very pretty file. I can put my art file in this. किसने दिया? I don't know. I don't know. There's no tag on it. Oh yeah, लिखा है. Best Anantya Anand. Anantya. Yes. माय मिस अनंत। थैंक यू माय मिस अनंत। This is from Saira. सारा एक गिफ्ट मेरा है। नहीं है. नहीं कोई भी तीन गिफ्ट तो कोई भी ले सकती है। गुस्से में आ गई। दादी बोल रही है। This is a very pretty doodle mandala. ओ मंडाला। झगड़े हो गए भाई साहब गिफ्ट के लिए। यहाँ तो आज के लिए आप होगा। ये मंडाला दिखा होती दो है। दे, मंडाला किसने दी है? Saira. सायरा। डूडल है ये, थैंक यू डूडल। सायरा। डूडल ये है। कौन है? शनाया फ्रॉम सभा। उन्नति। ओके डॉक्टर सबा। थैंक यू डॉक्टर साहब। ये है कलरिंग बुक्स। ओह Oh वाह, wow. Nice. थैंक यू। Very nice. Guys, ये भी सायरा ने ही दिया है. And this ये is नाने भी दिया है. Bose speaker. This is a rock roll speaker. Yes. That's nice. I have one more thing. Wow. वो 3 गिफ्ट लाई इसमें। ये भाई कितने गिफ्ट लाए हो? तो बहुत अच्छी गिफ्ट लाई है। वेरी नाइस। एक आधा कोई हमारे को भी दे This देते is a हैं। very pretty diary. या नाना भी गए। नहीं तू मुंह बता. मुक्का मुक्का मार ये दिया। very pretty. मैं Next, पहले को पीछे को। this is from Vikram Chachu. विक्रम चाचू बड़े गिफ्ट लाए हैं। क्या बात हो गई? विक्रम चाचू ने इस बार शॉपिंग करी है। थैंक यू। शॉपिंग करी है या घर में पड़ा हुआ माल निकाला है कि यार ये तो पड़ा हुआ है यार आप उनके तो देना। लड़के हैं, बताओ लड़कियों की थोड़ी It's करनी very है। pretty diary. मतलब शॉपिंग करी है भाई। हाँ शॉपिंग करी है। रिचा थैंक यू यार। आई एम श्योर तू ही लाइक होगी। Jacket. ये किसका है? इतना बड़ा? नानी। ये नानी. ओहो नानी ने भी गिफ्ट दिए भाई साहब। ये इतने मेरा सारे। मेरा। बोलो सारे खोलो एक एक। जल्दी दे नान्या. ये है किसिस चॉकलेट। नान्या खोलने ओ, दे. मैं सही यूज किया था पापा। गाइस पहला करिए मेरा। खोलने देना नानी सुनाया उसको भी तो राज खोलने दे। है राज से। पापा ने सही यूज किया है। गाइस ये स्टारबक्स की कॉफी मग। जस्ट सो ब्यूटीफुल। हमारे को स्टारबक्स का कुछ भी दे दो, हमको बड़ा अच्छा लगता है। ये एक नानी ने एक सियान की जीन्स और ये जैकेट भी दी है। पोलो की जैकेट है। जीन्स खोलो की है। और एक ये रबड़ बैंड का सेट भी दिया है। सही होता है. कुछ भी बोलते हैं। और अब कोई रह गया? मैं वही ये देख रह गया शनाया। ओह ओके. ये रह गया। ग्रीन वाला. ये ओके. This is दिखाओ मेरे Earrings, gold बोल earrings. दे। वाह These are gold earrings given by Sumega
आंटी, नानी, दादी, पता नहीं, हम तो उनको पता नहीं किस किस नाम से बुलाते हैं। थैंक यू सुमेगा फॉर द गिफ्ट। और कुछ रह गया गाइस? नो रह गया जी। अब मुझे कोई गिफ्ट देना चाहते हो? गिफ्ट चाहिए। कोई गिफ्ट नहीं है। ये ले लो, तुमका लगा। बहुत मेहनत करिए, मुझे भी कोई गिफ्ट बहुत सारा देख क्या कर रही है? मैं भी यूज करूंगी वो तो। चलो गाइस, थैंक यू सो मच गाइस। अनान्या को हमने ये पावर दिया है, वो कोई भी 3 आप गिफ्ट, चुप हो जाओ। क्यों? वो 3 गिफ्ट कोई भी अपनी मर्जी से ले सकती है। बर्थडे मेरा है, मेरे को जो रखना मैं उसको। ये तो लड़ाई झगड़ा मम्मा। बहुत ज्यादा करती है। मम्मा, चलो कोई बात नहीं। मम्मा। अच्छा बाबा, अच्छा मजाक कर रहा था यार, मत दे Good मत दे, boy, कुछ मत दे। good boy. थैंक यू सो मच गाइस। कमेंट करके जरूर बताना कि आपको सबसे अच्छा गिफ्ट कौन सा लगा, और अगर आप शनाया को गिफ्ट देते तो आप कौन सा गिफ्ट देते। थैंक यू सो मच गाइस। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय। शनाया थैंक यू तो बोलते बोलते। Thank you everyone for your lovely wishes. थैंक यू गाइस, थैंक यू सो मच फ्रॉम अस आल्सो, वी लव यू, थैंक यू। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो को हिट लाइक कर लेना, और हमारे बेल आइकन को करना, भाई बहन को प्यार करना, और हमारे वीडियोस देखते रहना। बाय। थैंक यू सो मच वीडियो को पूरा देखने के लिए। अनान्या वर्सेस शनाया मम्मा का मेकअप चैलेंज वीडियो लाइव हो चुका है हमारे चैनल RS1313 व्लॉग्स पे। मेकअप कैसा हुआ ये देखने के लिए क्लिक हियर, क्लिक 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 क्लिक। बहुत अच्छी वीडियो है, क्लिक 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 क्लिक।